काटे काटे रहते हैं। कई जगह पे देखना है ब्लैक कलर का भी काटे काटे जैसे दिख रहा है, जैसे सी अर्थिंग। और जो सी अर्थिंग में कोई पॉइजनस एनिमल होते हैं, अगर काटे कोई जगह लग जाएगा तो बहुत पेन होता है। और ये यहाँ पे बाहर ऐसा नहीं आएगा, जब रात होगा तभी बाहर आएगा। दिन के टाइम पूरे गड्ढे पे रहेगा, जब रात होगा तभी गड्ढे से बाहर आएगा। दिन के टाइम इसी तरह गड्ढे पे रहेगा। और ये गड्ढे पे बोलते हैं हमारे गड्ढे पे रहेगा, एक रहेगा। कॉमन को कतरता भैया वो आके कुछ नहीं करेगा, वो तो अंदर पे है ना। अगर आप उंगली से टच किया, पैर से दबाया तभी लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा। तो सर यहाँ पे एक तो फोटो ले लेगा, फिर हो जाएगा। अगर आपको रुकना है तो आप रुक सकते हो।